In this video, I would like to talk about why to choose geology optional. Okay, there are so many optional subjects, but I am here to confine with geology only. Hi everyone, hope all you are doing so well. In this video, I would like to talk about why to choose geology optional. Okay, there are so many optional subjects, but I am here to confine with geology only. And the geology is one of the rarely taken up subject by students, but there are some important factors with geology, and there are some very important points, and there are some merits why we have to choose geology. The first point is, it is a science subject. It based and it talks on the basis of facts. Okay, if examiner asks you the definition of deuterostomes, so you have to define only deuterostomes only. Okay, you cannot add anything by your own. You have to talk on the basis of facts. This is the first merit point with the geology optional. Okay, first, this subject is based on the scientific fact. Okay, it is a science subject and it is a concise subject, and also it is a static. Okay, and the second thing with the geology optional, the syllabus is defined. Okay, if you see the last 10 years of a trend of a geology optional paper, so this is within the limit of syllabus only. Syllabus se beyond kuch bhi nahi aata, and also there is a repetition of questions too. Agar aap dekhoge, so many times they repeat most of the question. For example, describe the ABU system, describe the IVF system, yes or no, and describe the features of poriferous, describe their water canal system. And if we see geology optional from your prelims factor, so in prelims their most favorite topic like DNA RNA. okay, DNA RNA mein se kitni baar questions puchte hain, and animals and plant cells se bhi questions puchte hain. So this is your important benefit regarding to the geology optional. Yes or no? First, scientific fact है, okay? जो आपको पता है वही examiner को पता है. आप इसमें कुछ भी essay writing by your own add नहीं कर सकते हो. Second is, syllabus पूरा defined है. Syllabus की limit में ही आपका पूरा paper form होता है. Yes, exception हर जगह होता है. एक दो question आ भी जाता है beyond, but syllabus में ही आता है सारा. And the third thing is that prelims factor से भी important है, because जैसे मैंने आपको बताया RNA DNA से related questions हो गए, आपके एनिमल और प्लांट सेल्स से हो गए. लास्ट टू लास्ट ईयर का आप पेपर देखोगे तो फाइलम से रिलेटेड भी क्वेश्चन उन्होंने पूछा हुआ है. सो दिस इज वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट, और यू कैन से दैट दिस इज अ गुड पॉइंट रिगार्डिंग विद योर जियोलॉजी ऑप्शनल. ओके, एंड दूसरी बात ये है कि किन स्टूडेंट्स को ये जियोलॉजी ऑप्शनल चूज करना चाहिए, जिनका 11th एंड 12th, जिन्होंने 11th प्लस 12th साइंस से करी हुई है, येस और नो. Those who have done their BSc and MSc in geology or with life science, okay. Those who have done MBBS or BDS, okay. जिन्होंने अपना MBBS करा है, BDS करा है, BPT करा है, and pharma course करा है, B pharma, okay. और लाइक जिन्होंने कोई भी एनी पैरामेडिक कोर्स करा है, तो उनका एक ये फैक्टर होता है कि उन्हें इंटरेस्ट होता है जियोलॉजी के साथ, और वो कोरिलेट भी कर पाते हैं. एंड दूसरा, जियोलॉजी ऑप्शनल सब्जेक्ट के साथ एक इम्पॉर्टेंट और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि जब व्हेन वी रीड दिस सब्जेक्ट, तो हम रिलेट कर पाते खुद को. फॉर एग्जाम्पल, ह्यूमन फिजियोलॉजी. ओके, ह्यूमन फिजियोलॉजी में हम बेसिकली एनिमल्स की और अपनी ही फिजियोलॉजी पढ़ते, तो समवेयर वी रिलेट विद दिस, सो इंटरेस्ट आता है. तो ये भी एक अच्छा पॉइंट है जियोलॉजी ऑप्शनल के साथ. ओके, सो दीज आर सम इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स व्हाई वी हैव टू चूज जियोलॉजी ऑप्शनल. ओके, नेक्स्ट, इफ वी टॉक अबाउट द पेपर. ओके, जियोलॉजी इज योर ऑप्शनल सब्जेक्ट. ओके, सो if we talk about the geology optional, so all optional exams, all optional subject ki tarah iske bhi aapke do paper hote hain. One is your paper 1 and the second is your paper 2. Paper 1 contains 250 marks, similarly paper 2 also weightage about 250 marks. Okay, paper 1 have two parts, the section A and the section B. okay, paper 1 has section A and the paper 2 and
सेक्शन बी. सिमिलरली पेपर टू में भी आपका सेक्शन ए होगा एंड ऑल्सो सेक्शन बी. नेक्स्ट सेक्शन ए हैव फोर क्वेश्चंस एंड सेक्शन बी हैव फोर क्वेश्चन. टोटल एट क्वेश्चंस कम इन योर पेपर फर्स्ट एंड ऑल्सो टोटल एट क्वेश्चन कम्स इन योर पेपर टू. ओके वी डिस्कस्ड लाइक क्या आता है, कौन से टॉपिक्स होते हैं सेक्शन ए सेक्शन बी भी वन बाय वन. ओके सेक्शन ए ऑल्सो हैव फोर क्वेश्चन एंड सेक्शन बी ऑल्सो हैव फोर क्वेश्चन. टोटल एट एट क्वेश्चन कम्स इन दिस पेपर. ओके सो लाइक अगर हम बात करें कि विच सेक्शन इज मोर इम्पॉर्टेंट, सो लाइक फर्स्ट डिस्कस अबाउट द पेपर फर्स्ट. पेपर फर्स्ट हैव सेक्शन ए एंड सेक्शन बी. एज आई टोल्ड यू टोटल एट क्वेश्चन कम्स इन योर पेपर फर्स्ट. फर्स्ट टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट. फर्स्ट टू फोर क्वेश्चन ऑल क्वेश्चन आर कंपल्सरी एंड एवरी क्वेश्चन हैव पार्ट्स टू. यस क्वेश्चन के अंदर भी पार्ट्स होते हैं, वो आपको डेफिनेशन दे देंगे, कोई भी सिस्टम आपसे पूछ लेंगे. फॉर एग्जाम्पल डिफाइन प्रोटोस्टोम्स, येस और नो, आपसे वाटर कैनाल सिस्टम के बारे में पूछ लेंगे. एज आई टोल्ड यू रिपीटेड क्वेश्चन होते रहते हैं. प्रोटोस्टोम्स और ड्यूट्रोस्टोम्स तो कितनी बार पूछा गया है. सो फर्स्ट क्वेश्चन हैव फाइव पार्ट्स and similarly five question is also five parts. Okay second third and fourth have three parts in question and six seventh and eighth also have a three parts. Okay first to four question they comes into the section A. Okay this questions comes first to four question, just a second, this first to four question they comes into the section A and this fifth to eighth question comes into the section B. Okay next to first to four question all questions are compulsory. तो यहां से ये पता चल रहा है section A is very important and section A के जो topics हैं they are so much important according to your exam point of view. Okay so first to four question all questions are compulsory. And when we come into the section B, okay, जब आप section B में आओगे, so section B the fifth question is also compulsory, okay? But from the question 6, 7 to 8, you have to choose any one of question, okay? आपको जो लग रहा है कि ये मेरा topic strong है या मैं इसमें बहुत अच्छे से लिख सकता हूँ, so 6 to 7, 8, you have to choose only one question. See, why the geology optional is a rank booster? कोई भी ऑप्शनल सब्जेक्ट होता है वो हमेशा आपकी रैंक को बूस्ट करता है. जीएस वन जीएस टू जीएस थ्री एंड जीएस फोर इनमें ऑलमोस्ट जब भी आप रिजल्ट देखोगे तो सबके ऑलमोस्ट सिमिलर ही मार्क्स, मतलब आगे पीछे ही मार्क्स होते हैं, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता. कब बहुत ज़्यादा डिफरेंस आता है, जब आप अपना ऑप्शनल चूज करते हैं एंड ऑप्शनल विल बी डिसाइड योर रैंक. बिकॉज ऑप्शनल सब्जेक्ट में क्यों राइटिंग राइटिंग दिया हुआ है, बिकॉज योर राइटिंग स्किल्स चेक योर सेंस ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, इट चेक योर सेंस ऑफ कम्युनिकेशन, इट चेक योर सेंस ऑफ थिंकिंग एनालिटिकल. येस और नो, एक एग्जामिनर आपकी कॉपी से क्या ही देखेगा, येस और नो, उसको आपको जियोलॉजिस्ट थोड़ी बनाना है. येस और नो, अगर उन्हें जियोलॉजिस्ट बनाना ही होता तो वो पहले ही क्राइटेरिया देती, स्टूडेंट मस्ट हैव बी डिग्री ऑन बी एस सी एम एस सी एंड मस्ट बी हैव अ डिग्री ऑन पी एच डी. There is no degree such like that. Yes or no? तो वहाँ पर means यही होता है कि ताकि वो वहाँ पर आपका sense of organization, आपकी analytical skill की thinking को देख सके. आप जितना अच्छा organize करके answer लिखेंगे it will give you maximum marks. Okay? For like मैंने आपको बोला first question में five parts होते हैं, every question comes from a different marks. Okay? हर question के आगे उसके marks लिखे हुए होते हैं. Okay? अब आपको अपना answer कैसे लिखना है. For example, अगर उन्होंने पूछा है describe water canal system in poriferance, so ऐसा नहीं है you directly write कि like water canal system के ऊपर लिखना आपने start कर दिया. No. राइटिंग लिखने का भी एक तरीका होता है. फॉर एग्जाम्पल आपका फॉर्मेट क्या होगा, अगर दे आस्क यू डिस्क्राइब इंट्रोडक्टरी और डिस्क्राइब द वाटर कैनाल सिस्टम इन पॉरीफेरेंस, सो हाउ यू राइट इट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू राइट द इंट्रोडक्टरी पार्ट. आपको इंट्रोडक्टरी पार्ट लिखना पड़ेगा. आप इंट्रोडक्शन देंगे पहले उसमें, देन कम्स इन टू द मेन बॉडी.
मेन बॉडी में आप वाटर कैनाल सिस्टम का डायग्राम ड्रॉ करेंगे एंड उसको लेबल करेंगे. ओके, ऐसा नहीं है आपने डायग्राम बना दिया है एंड आपने उसको लेबल नहीं करा है. इफ यू मेक डायग्राम देन इट इज नेसेसरी यू हैव टू लेबल दी डायग्राम. ओके, बहुत से लोग सजेस्ट करते हैं कि एक ही पेन से पेपर लिख देना चाहिए. नहीं, अगर आप जियोलॉजी ऑप्शनल लिख रहे हैं तो आप पेन लेके जाओ. अगर फॉर एग्जांपल आपको कोई डायग्राम बनाना पड़ रहा है, उसमें आपको आर्टरीज और वेन्स को रिप्रेजेंट करना पड़ रहा है. सो हाउ यू रिप्रेजेंट दी आर्टरीज, यू हैव टू रिप्रेजेंट दी आर्टरीज बाय रेड कलर. यस और नो, यू हैव टू रिप्रेजेंट वेन बाय अ ब्लू कलर. ऐसा तो नहीं आप आर्टरीज रेड, आप आर्टरीज ब्लैक कलर से बना रहे हो, वेन कोई भी कलर से बना रहे हो, कोई मतलब ही नहीं बनता. जब भी आप जियोलॉजी में डायग्राम बनाएंगे, नीट एंड क्लीन बनाएंगे एंड लेबल करेंगे उसको, एंड अगर आपको लगता है कि डिफरेंट कलर पेंस की नीड है तो आप उसे ड्रॉ करेंगे. ओके, सो इट मेक्स योर पेपर एलिगेंट. ओके, आपका पेपर वो लगेगा कि आपने करा है. एंड कहीं भी क्वेश्चन में अगर लगता है कि नीड है डायग्राम ड्रॉ करने की, अगर थोड़ी भी नीड लगती है तो यू हैव टू ड्रॉ डायग्राम. ओके, बिकॉज डायग्राम से बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट पड़ता है. एंड देन कम्स टू दी कंक्लूजन. आप कंक्लूजन में आओगे, अपने आंसर को क्लोज करोगे और उसे वाइंड अप करोगे. जियोलॉजी ऑप्शनल को लेने के लिए सबसे बेस्ट पॉइंट है कि आपको फालतू की चीज़ें नहीं लिखनी, बिकॉज इट बेस्ड ऑन दी फैक्ट्स. आप यहाँ फैक्ट्स लिखेंगे, आप यहाँ पर अपनी बायोलॉजिकल टर्म्स लिखेंगे एंड अपने पेपर की जो राइटिंग होगी वो इतनी अंडरस्टूड बनानी है कि वो सामने वाला भी समझ सके व्हेन दे चेक योर पेपर. ओके, आपको वहाँ जाके सोचने का टाइम नहीं मिलेगा कि लाइक क्या मैं कैसे करूँ. सो यू हैव टू प्रैक्टिस ऑफ योर आंसर राइटिंग इन योर होम ओनली. आप घर पे ही प्रैक्टिस करें ताकि वहाँ जाके आपको टाइम वेस्ट करने की नीड ना पड़े. ओके, एंड ऑल्सो जब आप ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे, यू हैव टू अटेम्प्ट द क्वेश्चन इन सिक्वेंस ओनली. ऐसा नहीं है कि आपको सिक्स आते तो आपने सिक्स अच्छे से आते तो सिक्स पहले कर दिया, सेवन्थ आते तो सेवन्थ पहले कर दिया. नो, यू हैव टू अटेम्प्ट द क्वेश्चन इन सिक्वेंस ओनली. ओके, सिमिलरली आपके पेपर टू में भी ऐसे होते हैं, फर्स्ट टू एट क्वेश्चन आते हैं, इससे होता है. ठीक है, नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ पेपर फर्स्ट के सिलेबस की, तो पेपर फर्स्ट में एक होता है आपका सेक्शन ए एंड द सेकेंड इज योर सेक्शन बी. ओके, सेक्शन ए में आपकी क्लासिकल जियोलॉजी आती है. सेक्शन ए में वी हैव क्लासिकल जियोलॉजी. क्लासिकल जियोलॉजी में वी लर्न अबाउट दी नॉन कॉर्डेट्स एंड दी कॉर्डेट्स. ओके, क्लासिकल जियोलॉजी में हमारी नॉन कॉर्डेट्स एंड कॉर्डेट्स, दीज आर वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट. बिकॉज सी ना, सेक्शन ए ऑल क्वेश्चन आर कंपल्सरी. यू कैन नॉट स्किप एनी ऑफ क्वेश्चन. इफ यू स्किप द क्वेश्चन दैट मीन्स यू लॉस्ट योर मार्क्स. सो सेक्शन ए तो इम्पॉर्टेंट है ही. ओके, ऐसा नहीं कि सेक्शन बी नहीं पढ़ना, सेक्शन बी इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. बट माई पॉइंट इज दैट यू, अगर कोई आपको सपने में बोल दे कि नोट्स बनाने हैं, तो यू जस्ट मेक द नोट्स बाई एनी हाउ. कि आपकी टिप्स भी होना चाहिए. सेक्शन ए में क्लासिकल जियोलॉजी कम्स इन विच वी हैव टू पार्ट्स. द वन इज योर नॉन कॉर्डेट्स एंड द सेकेंड वन इज योर कॉर्डेट्स. इन नॉन कॉर्डेट्स वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द जनरल फीचर्स ऑफ द नॉन कॉर्डेट्स. ओके, इन नॉन कॉर्डेट्स वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द जनरल फीचर्स एंड देन वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द टिपियोलॉजिकल फैक्टर्स. ओके, now what is general features. For example, in non chordates we discuss about the phylum Sporifera to the Hemichordata. Okay, we are going to discuss about the Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Schelminthes. Yes or no, hum Platyhelminthes mein and Ctenophora mein unke features padhenge. Like for example, in Poriferans we going to learn about their water canal system, and in Echinodermata we are going to discuss about their water vascular system. Yes or no, in Coelenterata we are going to learn about their features of nematocyst, their property of metagenesis. Okay, and in the typological characters we are going to learn about their phylogenetic relationship. Next come to the chordates. Similarly in chordates we are going to talk about the general features. Okay, and chordates mein aapke aate hain aapke cephalochordata, urochordata. Yes or no, and we are going to talk about the vertebrates. For example, we are going to talk about the pisces, reptiles, amphibians and the mammals. Okay, and in vertebrates we also give and we also
do the comparative analysis, okay, between their physiological features or the morphological features, okay. Hum chordates mein general features and unki properties discuss karenge. Now come to the section B, okay. Isi dekhiye aap. Okay, in section B we have ecology. In section B we have ecology, we have ichthyology. Yes or no? In ecology we are going to learn about the pollution and the population. Okay, pollution ke kya effect hai, population ke kya effect hai. एंड इकोलॉजी में एक क्वेश्चन आपके बाहर से भी आप एड ऑन कर सकते हो, कोई भी जो नए एक्ट आते हैं रिगार्डिंग द पॉल्यूशन एंड रिगार्डिंग द पॉपुलेशन. सो अगर आप वो अपनी राइटिंग्स में ऐड करोगे तो आपको उसके एक्स्ट्रा मार्क्स मिलते हैं. ओके, एंड इथियोलॉजी में, इन इथियोलॉजी वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द एनिमल्स बिहेवियर. ओके, इन इथियोलॉजी वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द एनिमल्स बिहेवियर एंड ऑल्सो वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द हॉर्मोनल इफेक्ट्स ऑन दी एनिमल्स बिहेवियर. जब हॉर्मोन्स रिलीज होते हैं फ्रॉम एनिमल्स बॉडी तो उस पर उसके क्या इफेक्ट होते हैं. वेन देर इज एनी चेंज इन द एनवायरमेंट सो वॉट इफेक्ट्स कम्स ऑन दी एनिमल्स. दिज ऑल थिंग्स वी आर गोइंग टू डिस्कस इन द इथियोलॉजी. देन कम टू द इकोनॉमिक जियोलॉजी. ओके, देन नेक्स्ट कम टू द इकोनॉमिक जियोलॉजी. In economic geology, we are going to talk about the pisciculture, sericulture, yes or no, and the aquaculture. Pisciculture, for example, the rearing of honeybees. Okay, इसमें हम बात करेंगे कि economically geology क्यों important है. Okay, so these all things we are going to discuss in the economic geology. Okay, next we have a bio instrument and then we have a biostatic. Okay, we have bio instrument. And then we have biostatic. In bio instrument, we are going to talk about the CT scan, X-ray, and the MRI. And in biostatic, we are going to talk about the living organisms. Okay, हम यहाँ पर living organisms के data analysis करेंगे and उनका एक chart prepare करेंगे in biostatic. Okay. So these all syllabus comes in your section A and the section B. Please have a look. And also इनकी word limits भी होते हैं. If they giving you a word limits like you have to write this answer in 150 words, so you have to try to write the answer in that word limits too. Okay, ऐसा नहीं आप extra लिखोगे तो आपको extra marks मिलेंगे. No, and उसके mark में भी आपके marks deduction में हो सकते हैं और में भी आप वो आपका extra लिखा हुआ भी consider नहीं करा जाएगा. तो आपको अपने answer को concise भी करना है and ये सोच के concise करना है कि जब हम answer लिख रहे हैं तो उसमें सारी चीज़ें cover होनी चाहिए. okay, whatever the important points you learnt. okay, this is come in your paper one. Okay, next if we talk about the paper 2, next talk about the syllabus of paper 2. Okay, in paper 2 we have two sections, section A and the section B. Okay, same section A have 4 questions and the section B also have a 4 question. Okay, in section A what topics we have. In section A we have biogenetics, okay, we have cytogenetics and the applied genetics. In section A we have cytogenetic, we have applied genetics and we have evolution. Okay, in cytogenetic and applied genetics we are going to talk about the biotechnology. okay, like with the help of the biotechnology we are doing what, like humne kaise gene manipulation kara and how we transformed the animals. okay, ki humne animals ko kaise modified kara. for example, Rosie was a cow which we was prepared in 1997 with the help of a biotechnology. okay, we increased their lactational properties, okay, by adding a gene like alpha 1 lact albumin. okay, jab when we added this gene into the Rosie cow, their protein quality was going to be increased. okay, and similarly humne ek eve prepare kari thi jisme humne alpha
अल्फा 1 एंटीट्रिप्सिन जीन इंजेक्ट किया था, जिसकी वजह से हम उस ईव से ड्रग्स प्रिपेयर करते थे एंड दिस ड्रग्स वी आर यूजिंग इन द इम्फाइजमा पेशेंट. ओके, इन इवोल्यूशन टॉपिक वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द यूरे एंड मिलर एक्सपेरिमेंट. ओके, एंड ऑल्सो वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द एलिफेंट हॉर्स एंड द ह्यूमन इवोल्यूशन. ओके, एंड सो मेनी थियोरीज वी आर गोइंग टू लर्न इन द इवोल्यूशन टॉपिक. ओके, नेक्स्ट कम टू द सेक्शन बी. सेक्शन बी वी हैव 3 पार्ट्स, डेवलपमेंटल बायोलॉजी, फिजियोलॉजी एंड द बायो केमिस्ट्री. ओके, we have developmental biology, okay, we have physiology and we have developmental biology, we have physiology and also we have biochemistry. Okay, in developmental biology we are going to learn about the development of a. See, in this particular topic we have a main focus on the mammals. Okay, mammals mein bhi kis pe, humans pe hamara main focus rahega. So developmental biology mein we are going to talk about the entire process from gametogenesis to the proper development of a fetus. Okay, so gametogenesis se leke fetus ke andar tak ka pura development we are going to learn in the developmental biology. Okay, kaise gametes ka formation hota hai and kaise placenta banta hai, कैसे फीटस डेवलप्ड होता है एक मदर के वूम के अंदर, दीज ऑल थिंग्स वी आर गोइंग टू डिस्कस इन द डेवलपमेंटल बायोलॉजी. नेक्स्ट कम टू द फिजियोलॉजी. इन फिजियोलॉजी वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द एबीओ सिस्टम, आरएच सिस्टम, यस और नो, वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द मैकेनिज्म ऑफ मसल्स. ओके, हाउ द स्टिमुलेशन ऑफ मसल्स टेक प्लेस. ओके, ऑल दीज थिंग्स वी आर गोइंग टू लर्न इन द फिजियोलॉजी. नेक्स्ट इफ आई टॉक अबाउट द बायोकेमिस्ट्री, इन बायोकेमिस्ट्री वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द एंजाइम्स, यस वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द क्रेब्स साइकिल, वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द ग्लूकोनियोजेनेसिस प्रोसेस. ओके, ऑल दीज थिंग्स वी आर गोइंग टू लर्न इन द बायोकेमिस्ट्री. ओके, होप यू अंडरस्टूड ऑल द थिंग्स इन दिस वीडियो एंड ऑल्सो दोज स्टूडेंट्स हु हैव अ साइंस बैकग्राउंड. सो दिस इज इम्पॉर्टेंट और or also for you have to choose geology option because aap usse relate kar pate ho. Agar aap kisi ko dekh ke koi aur optional subject le lete ho ki like sab ye le rahe hain hum bhi ye le lete hain, so kahin na kahin you faced somewhere difficulty because un logon ne kuch soch kar hi liya hoga, ho sakta hai unka subject ho. Okay, सो ऑलवेज ट्राई टू थिंक लाइक दैट कि वॉट इज गुड फॉर यू, आपके लिए जो बेस्ट है आप वो चूज करिए. जॉलॉजी ऑप्शनल के आई नो द सिलेबस इज वास्ट बट इसका सबसे अच्छा पॉइंट और मेरिट जो मुझे लगता है कि सिलेबस बहुत ही कन्फाइंड है. ओके, सिलेबस से बियॉन्ड कुछ नहीं आता है आपका एंड फैक्चुअल सब्जेक्ट है, स्टैटिक है, कोई चेंजेस नहीं आने हैं आपके. फैक्ट्स के ऊपर बात करते हैं, आप ऐसा नहीं है कुछ भी स्टोरीज बना के लिख सकते हो. एंड ऑल्सो हाँ ठीक है, थोड़ा बहुत इकोलॉजी में आपको एडिशनल पॉइंट्स याद रखने पड़ेंगे. एडिशनल पॉइंट्स में भी क्या वही एक्स कब रिलीज हुए हैं, क्या एक्ट लगाया गया है, तो ये भी आपकी राइटिंग्स को अच्छा बनाएगा, मतलब आप जब ऐसी राइटिंग करेंगे. ओके, दैट्स इट फॉर द टुडे, थैंक यू सो मच, होप यू लाइक द वीडियो.